हे गाइस, मैं हूं आपका दोस्त रॉबिन। आप देख रहे हैं मेरा चैनल डेंजर एंगलर। तो गाइस, आज मॉर्निंग मॉर्निंग गए थे फॉल हुकिंग के लिए, डोलेस के लिए। क्या कैच हो गया ना, मजा आ गया। सोना दिखाता हूँ। फॉल हुकिंग को लगा एकदम ताज़ा, जिंदगी जिंदा माल है, एकदम जिंदा माल। सीधा हेडशॉट, सीधा हेडशॉट लगेगा उसको। गाइस, कम से कम 5 किलो के आसपास का है सोना। बस मज़ा आ गया। आज लॉटरी है। तो भाई वीडियो कैसा लगा कमेंट में बताना। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें। जो अपने फेसबुक पे है, इंस्टा पे फॉलो करें, यूट्यूब पे है तो सब्सक्राइब जरूर करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।